मैं बर्गर हूँ। मैं आपकी नसों में चर्बी जमा करता हूँ और शरीर को अंदर से सुस्त और कमजोर बना देता हूँ। मैं चीनी हूँ। मैं खून में शुगर बढ़ाकर शरीर को थका और कमजोर बना देती हूँ। मैं समोसा हूँ। मैं ज्यादा तेल और मैदा से आपकी पाचन शक्ति को बिगाड़ देता हूँ और शरीर में चर्बी बढ़ा देता हूँ। मैं कोल्ड ड्रिंक हूँ। मैं शरीर में ज्यादा शुगर भरकर आपकी ताकत को धीरे धीरे कमजोर कर देता हूँ।